एक गरीब तोता रेलवे ट्रैक के पास रहता था। एक दिन अचानक ट्रैक के बीच से एक जादुई आइसक्रीम का पेड़ निकल आया। तोते ने आइसक्रीम तोड़कर ट्रक में भरी और बाजार में बेच दी। देखते ही देखते वह बहुत अमीर हो गया। लेकिन एक दिन उसी ट्रैक से ट्रेन गुजरी और आइसक्रीम का पेड़ टूटकर हमेशा के लिए नष्ट हो गया। तोता पेड़ के पास बैठकर बहुत रोया और समझा खुशियाँ कभी भी एक चीज पर निर्भर नहीं होनी चाहिए, मेहनत ही सबसे बड़ी दौलत है।